सुबह उठते ही छींके आने लग जाती है। रात को ऐसा फील होता है जैसे कि हमें जुकाम हो गया है। जुकाम ना होते हुए भी जुकाम वाली फीलिंग पूरा दिन रहती है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रिया और आप देख रहे हैं मेरा चैनल नेचुरल प्रिया। फ्रेंड्स, जैसे ही अक्टूबर और नवंबर का मौसम आता है, मैक्सिमम लोगों को सर्दी, जुकाम, खांसी, छींके आना स्टार्ट हो जाता है। क्योंकि अक्टूबर के से मौसम चेंज होना स्टार्ट हो जाता है। गर्मियों से सर्दियां आनी स्टार्ट हो जाती है और जैसे ही मौसम चेंज हो जाता है, लोगों को एलर्जी की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है, सर्दी हो जाती है। सर्दी की वजह से जुकाम, खांसी, छींके आना, निमोनिया होना, इस तरह की तमाम प्रॉब्लम्स होनी स्टार्ट हो जाती हैं। कई लोगों को तो सर्दी आते ही सर्दी जुकाम लग जाता है और फिर पूरी सर्दियां निकल जाती हैं। उनका सर्दी जुकाम ठीक ही नहीं होता, कंटिन्यूसली उनको इसके साथ ही जीना पड़ता है। बीच में दवाइयां खाते हैं लोग, पर दवाइयों से तब तक ही आराम होता है जब तक दवाइयों का असर होता है। जैसे ही दवाइयों का असर खत्म हो जाता है, दोबारा से सर्दी, जुकाम, खांसी, कफ स्टार्ट हो जाता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आज आपको एक रामबाण इलाज बताने वाली हूँ, जिसको आप पूरी सर्दियां खाओ पियोगे, जिससे आपकी सेहत भी बनेगी, आपके शरीर में आयरन भी आएगा, आपके शरीर में कैल्शियम भी आएगा और सारे मिनरल्स भी आपको मिलेंगे। और साथ में सर्दी, जुकाम, खांसी, कफ, छींकों से आपको पूरी तरह से राहत मिलेगी। निमोनिया होने से आपको पूरी तरह से राहत मिलेगी। तो फ्रेंड्स, मैं बताती हूँ इसके लिए आपको क्या करना है। इसके लिए आपको, अगर आप अडल्ट हैं, आप बड़े हैं, आपको 2 से 3 खजूर लेनी है। और जो लड़के हैं, लड़के 4 से 5 खजूर भी ले सकते हैं। और जो लेडीज हैं, वो 2 से 3 खजूर लेनी है। फ्रेंड्स, ये खजूर हम लोग वैसे भी खा सकते हैं, नॉर्मली भी, ये तब भी असर करेगी। पर अगर आप चाहते हो आपको खजूर का फायदा ज्यादा मिले, तो इसके लिए आपको खजूर को दूध के साथ प्रयोग में लेके आना है। फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, जिस टाइम पे आप लोग दूध पीते हो, अगर आप सुबह दूध पीते हो या शाम को दूध पीते हो, मान लो आप शाम को दूध पीते हो सोने से पहले, आपको क्या करना है, 1 से 2 घंटा सोने से पहले, दूध पीने से पहले आपको 2 से 3 खजूर दूध के अंदर डुबो देनी है। और लड़कों को 4 से 5 खजूर दूध के अंदर डुबो देनी है। उसके बाद फ्रेंड्स, 1 घंटे के बाद जब भी आप दूध पियोगे, आपको उन खजूरों के साथ ही दूध को गर्म करना है। उससे क्या होता है, उससे जो खजूर होती है, खजूर की जो क्वालिटी होती है, वो दूध के अंदर भी आ जाती है और खजूर की क्वालिटी दूध के साथ मिलकर कई गुना ज्यादा बढ़ जाती है। तो फ्रेंड्स, उसके बाद आपने क्या करना है, आपने पहले वो 2 या 3 खजूर खा लेनी है। उसके बाद दूध का गिलास पी लेना है। इसके साथ ही आपको दूध गर्म करने के बाद, खजूर गर्म करने के बाद, जब आपका दूध पीने का होने लगे, आपका दूध पीने का हो जाए, आपको उसके अंदर 1 चम्मच शहद का मिला देना है। इस तरह से फ्रेंड्स, अगर आप ये खजूर और शहद वाला मिल्क हर रोज पी लोगे, आपको कितनी ही पुरानी, कितनी ही भयंकर वाली खांसी, कफ, छींके और जुकाम हो, 3-4 दिन के अंदर आपको एकदम से राहत मिल जाएगी। और आप पूरी सर्दी इसको यूज करते रहोगे फ्रेंड्स, आपको ना सर्दी लगेगी, ना जुकाम होगा, ना छींके लगेंगी, ना कफ बनेगा। सर्दी से रिलेटेड आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। साथ में ही खजूर में बहुत ही ज्यादा मात्रा में आयरन होता है, आपके शरीर को आयरन मिलेगा। और अगर आपका वेट कम है, आपका वेट एकदम से मेंटेन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस तरह से अगर आप दूध में खजूर और शहद का प्रयोग करके पूरी सर्दी पीते रहोगे, आपकी सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम पूरी तरह से दूर हो जाएगी। सुबह उठते ही अगर छींके आती हैं, रात को जैसे ही सर्दी स्टार्ट होती है, तो ऐसा महसूस होता है कि जुकाम हो गया है। और दिन में जैसी थोड़ी धूप निकलती है, आपको बेटर फील होता है। इस चीज के लिए खजूर और शहद बहुत ही अच्छा काम करता है। इस चीज को अगर आप रेगुलरली लेते रहोगे फ्रेंड्स, आपको जैसे ही शाम के टाइम पे मौसम चेंज होता है, सर्दी ज्यादा हो जाती है, आपको सर्दी जुकाम बिल्कुल भी नहीं होगा। सुबह उठ के अगर आपको छींके आती है, तो वो छींके आनी पूरी तरह से बंद हो जाएगी। मैजिकल रिजल्ट मिलेगा, मैजिकल। तो फ्रेंड्स, आप ये वाला ट्रीटमेंट कीजिए, खजूर, दूध और शहद पीजिए और अपनी सर्दी जुकाम को अलविदा बोलिए। तो फ्रेंड्स, आप ये ट्रीटमेंट कीजिए, खजूर और शहद और दूध का प्रयोग कीजिए और अपनी सर्दी जुकाम, कफ, छींकों को बाय बाय कहिए। तो फ्रेंड्स, इस तरह की बेनिफिशियल वीडियोस मैं आपके लिए लेके आती रहूंगी। प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। घर में जितने भी फोन हैं, सब फोन से मेरे को सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज। और मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट्स कर दीजिए।
अगली वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।